Jai Hind everyone, welcome back to your English class. We were studying the Beehive book of class 9th and we have seen the introduction of the first chapter, the fun they had. First we have, let us revise first. So first we have seen the introduction of the author is Isaac Asimov. He was a very famous writer of 20th century who was known for his science fiction works. And the fun they had is also one of his most popular fictional works. After that we have seen the introduction of the chapter that the story is set in future and the author imagines that in year 2157 mein books nahi hongi, classrooms nahi hongi waise jaise ki aaj hai, balki kaise classrooms hongi, virtual classrooms hongi aur jo bacche hain wo computer aur robots se padhenge aur jo unki textbook hogi wo moving textbooks hongi. After that we have seen the theme kya hai story ki, main theme ye hai ki kaise education system future mein change ho jayega aur kaise in future sab kuch computerized ho jayega aur social interaction se dur ho jayega, log aapas mein miljul nahi payenge kyunki sab kuch computer based ho jayega. After that we have seen the justification of the title. The title is quite justified because Margie and Tommy, when they find the old book, Margie and Tommy ko jab purani book milti hai to wo imagine karte hain kaise past ke jo bacche the wo kitna enjoy karte the. So the title is completely justified that the fun they had. Now we have seen the chapter. In the last video we have seen the first paragraph of the chapter also, but let us start again from the starting. So let us read. Margie even wrote about it that night in her diary. On the page headed 17 May 2157, she wrote, "Today Tommy found a real book." Margie उस रात लिखती हैं इस बारे में, किस बारे में, इसी बुक के बारे में, और वो जो पेज था उस पर डेट क्या थी, 17 May 2157, और उस पेज पर उन्होंने लिखा क्या था, "Today Tommy found a real book." रियल बुक मीन्स जो अभी आप लोगों के पास है वो अभी रियल बुक है. तो वो लिखती हैं टॉमी फाउंड अ रियल बुक. इट वॉज़ वेरी ओल्ड बुक. मार्गीज ग्रैंड फादर वंस सेड दैट व्हेन ही वॉज अ लिटिल बॉय हिज ग्रैंड फादर टोल्ड हिम दैट देयर वॉज अ टाइम व्हेन ऑल स्टोरीज वर प्रिंटेड ऑन पेपर. तो मार्गी बताती हैं कि ये बहुत पुरानी बुक है और मार्गी एक और वह बताती कि मार्गी के ग्रैंड फादर ने बताया था. हु टोल्ड? मार्गीज ग्रैंड फादर वंस सेड दैट व्हेन ही वॉज अ लिटिल बॉय, जब मार्गी के ग्रैंड फादर एक छोटे बच्चे थे तो उनके ग्रैंड फादर ने उन्हें बताया था कि उनके टाइम में सारी स्टोरीज पेपर पे प्रिंट होती थी. किसने बताया था? मार्गी के ग्रैंड फादर ने मार्गी को बताया था कि उनको उनके ग्रैंड फादर ने बताया था कि उनके टाइम में एक टाइम हुआ करता था जब सारी स्टोरीज किस पे प्रिंट होती थी, पेपर पे. दे टर्न द पेजेस विच वर येल्लो एंड क्रिंकली. क्रिंकली मीन्स जो बहुत एकदम फोल्डेड है. टेक अ पेपर एंड जस्ट फोल्ड इट और फिर उसको दोबारा से ओपन करिए तो जो फोल्ड्स पड़ जाते हैं दैट इज़ व्हाट इज़ कॉल्ड क्रिंकली. क्योंकि बुक पुरानी थी तो जो पेजेस थे वो येल्लो पड़ चुके थे और क्रिंकली हो गए थे. दे टर्न द पेजेस विच वर येल्लो एंड क्रिंकली एंड इट वॉज ऑफुली फनी टू रीड वर्ड्स दैट स्टूड स्टिल इंस्टेड ऑफ मूविंग द वे दे वर सपोज टू ऑन अ स्क्रीन, यू नो. So it's telling it was awfully, awfully means extremely, very much. It was very much funny to read the words. क्यों it was funny to read the words? इसलिए funny था क्योंकि उनके time में जो words थे वो moving text थे, पर ये जो words थे वो एक जगह पर रुके हुए थे. It was awfully funny to read words that stood still. बहुत ही फनी लग रहा था मार्गी और टॉमी को वो वर्ड्स रीड करने में जो स्टूड स्टिल, जो एक जगह पर रुके हुए थे, इंस्टेड ऑफ मूविंग, जो कि मूव नहीं कर रहे थे. दैट द वे दे वर सपोज टू, और उनके हिसाब से वो वर्ड्स क्या करने चाहिए थे, मूव करने चाहिए थे ऑन अ स्क्रीन, यू नो. एंड देन वेन दे टर्न बैक टू द पेज बिफोर इट हैड द सेम वर्ड्स ऑन इट. अब एक कंप्यूटर पर जब आप मूव करेंगे तो जैसे आपने स्क्रॉल किया तो एग्जैक्टली सेम पेज वहाँ नहीं रहेगा, ओपनिंग जो लाइंस हो जाती हैं. तो दैट इज़ व्हाट इज सेड. और जब वो लोग वापस पुराना पेज ओपन कर रहे थे तो जो वर्ड्स वहाँ पे थे वो सेम वैसे वहीं पे पड़े हुए थे. तो इनके लिए ये सब बहुत अजीब लग रहा था. इट हैड द सेम वर्ड्स ऑन इट दैट इट हैड व्हेन दे रेड इट फॉर द फर्स्ट टाइम. जब पहली बार पहला पेज पढ़े थे तब भी वही वर्ड्स थे उस पेज पे, और बाद में जब वापस आगे पढ़ के वापस जाते हैं तब भी वो वर्ड्स वहीं थे.
सो दैट्स हाउ वी गॉट आवर फर्स्ट पैराग्राफ एंडेड. फर्स्ट पैराग्राफ है क्या, इसमें इंट्रोडक्शन देते हैं कि जो मार्गी, ये जो चैप्टर है वो मार्गी की डायरी एंट्री से लिया गया है, और जो डायरी एंट्री है यहाँ पे मार्गी नैरेशन करेंगी. और डायरी एंट्री पे लिखा है 17 मई 2157, मतलब ये स्टोरी जो है वो आज से करीब 1300 साल, अप्रॉक्सीमेटली 150 ईयर्स लेटर में सेट है. और वहाँ पे वो लिखती हैं टुडे टॉमी फाउंड अ रियल बुक. उसके बाद वो बुक का डिस्क्रिप्शन देती हैं कि उनके ग्रैंडफादर के ग्रैंडफादर ने बताया था कि उन एक टाइम था जब बुक्स किस पे प्रिंट होते थे, पेपर पे. और फिर ये बताती हैं जो रियल बुक है उसके बारे में जो इन लोगों को मिली थी, वो उसके पेजेस ये लोग टर्न करते हैं और पेजेस जो थे येल्लो थे, क्रिंकली थे, और इनके लिए बहुत एक्सट्रीमली फ़नी था ये रीड करना. क्यों? क्योंकि वर्ड्स जो थे वो अपनी जगह पे स्टिल थे, मूव नहीं कर रहे थे जैसे कि उनको स्क्रीन पे मूव करना चाहिए. जैसे स्क्रीन पे मूव करता है वैसे नहीं मूव कर रहा था. उसके साथ साथ ये भी लिखा है कि उनको ये बहुत अजीब लग रहा था कि जब वो वापस वो पुराना पेज ओपन कर रहे थे तो उस पर वर्ड्स जैसे तैसे पड़े थे, जैसे कि पहली बार रीड करते टाइम थे. नाउ द सेकेंड पैराग्राफ. गी सेड टॉमी, व्हाट अ वेस्ट, व्हेन यू आर थ्रू विद द बुक यू जस्ट थ्रो इट अवे. और टॉमी सेड व्हाट अ बुक इट इज़, व्हाट अ वेस्ट, एक बार बुक पढ़ ले यू जस्ट थ्रो इट अवे. आई गेस आवर टेलीविजन स्क्रीन must have had a million books on it, and it's good plenty for more, and it's good for plenty more. I wouldn't throw it away. तो कह रही है कि इन लोग बहुत अजीब थे, मतलब कैसे वेस्टफुली बुक पढ़ते थे और फेंक देते थे. और हमारी ई बुक्स देखिए, इसमें जित मिलियंस ऑफ बुक हैं और इसके बाद और सारी भी स्टोर की जा सकती हैं. Must have had a million of books, and it's good for plenty more, और ज़्यादा भी स्टोर की जा सकती हैं. I wouldn't throw it away. हम लोग थोड़ी थ्रो करेंगे अपनी बुक. वी हैव यू कैन, जो स्क्रीन है कंप्यूटर उसमें तो बहुत सारा स्टोरेज रहता है. सेम विद माइन सेड मार्गी, शी वॉज 11 एंड हैड इट सीन एज मैनी टेली बुक्स एज टॉमी हैड, ही वॉज 13. तो मार्गी जो है वो 11 ईयर्स की थी और जो टॉमी है वो 13 ईयर्स के हैं. और मार्गी कहती हैं और मेरे भी कहती हैं, लेकिन उन्होंने इतनी सारी टेली बुक्स नहीं देखी थी. टेली मतलब जो टेलीविजन पे स्क्रीन पे जो बुक होती है, तो उतनी बुक्स नहीं देखी थी जितनी टॉमी ने देखी थी, बट मार्गी ने भी काफ़ी बुक्स देखी थी. शी सेड वेयर डिड यू फाइंड इट, और पूछती हैं कि कहाँ से मिली ये बुक. कौन पूछता है? मार्गी पूछती है टॉमी से. इन माई हाउस ही पॉइंटेड विदाउट लुकिंग बिकॉज ही वॉज बिजी रीडिंग इन द एटिक. और कहती है मेरे घर में मिली है इन द एटिक. कौन कहता है? टॉमी कहता है. एटिक मीन्स जो रूफ के ऊपर, थोड़ा सा रूफ के जस्ट बिलो जो स्पेस होता है, स्टोर रूम सॉर्ट ऑफ रूफ के नीचे बनाया जाता है वो स्पेस, वहीं पर पड़ी थी ये पुरानी बुक और वहाँ से ये लेके आए. और वो इतने बिजी थे रीडिंग में कि मार्गी के साइड देखे बिना ही वो बताते हैं इन माई हाउस इन द एटिक व्हाट्स इट अबाउट. एंड मार्गी इज आस्किंग व्हाट इज इट अबाउट. टॉमी सेज स्कूल. मार्गी वॉज स्कॉर्नफुल. मार्गी वॉज वेरी मच शॉक्ड. शी वॉज लाइक ओके स्कूल बुक्स. शी वॉज स्कॉर्नफुल. स्कॉर्नफुल मीन्स हेटफुल बिकॉज शी डिडंट लाइक स्कूल. सो शी सिंग ओ स्कूल, व्हाट्स देयर टू राइट अबाउट स्कूल, आई हेट स्कूल्स. मार्गी तुरंत हेटफुल वाला एक्सप्रेशन देके कहती है स्कूल के बारे में कौन लिखता है, आई हेट स्कूल. मार्गी ऑलवेज हेटेड स्कूल बट नाउ शी हेटेड इट मोर देन एवर. मार्गी को हमेशा से कभी भी स्कूल नहीं पसंद था, पर अब मार्गी को स्कूल से कुछ ज़्यादा ही नफरत हो गई थी. क्यों? द मैकेनिकल टीचर हैड बीन गिविंग हर टेस्ट आफ्टर टेस्ट इन ज्योग्राफी एंड शी हैड बीन डूइंग वर्स एंड वर्स अंटिल हर मदर हैड शेकन हर हेड स्कॉन सोरोफुली एंड सेट फॉर द कंट्री इंस्पेक्टर. और जिनका मैकेनिकल टीचर है उस पर बार बार टेस्ट आ रहे थे और ये टेस्ट कर रही थी और टेस्ट में हर बार गंदे और उससे भी गंदे उसके बाद उससे भी गंदे मार्क्स आ रहे थे. और सब्जेक्ट क्या था? ज्योग्राफी का. और ये कब तक गंदे, बहुत ज़्यादा टेस्ट में मार्क्स ख़राब आते जा रहे थे. और इनकी मम्मी गुस्से से जो है उनका सर है वो सोरोफुली एकदम गुस्से से सर शेक कर दिया था और कंट्री इंस्पेक्टर को बुलवाया. कंट्री इंस्पेक्टर कौन है? सी द नेक्स्ट पैराग्राफ. ही वॉज अ राउंड लिटिल मैन विद रेड फेस एंड अ होल बॉक्स ऑफ टूल्स विद डायस एंड वायर. रोबोटिक था, एक रोबोटिक सा फिगर था, एक राउंड लिटिल मैन और जो फेस था उसका रेड कलर का था. एंड ही वॉज अ होल बॉक्स ऑफ टूल्स विद डायल्स एंड वायर्स. ही स्माइल्ड एट मार्गी एंड गेव हर एन एप्पल. और वो मार्गी पे स्माइल करता है और उसको एक एप्पल देता है.
काउंटी सी काउंटी हैज़ अ प्रॉपर मीनिंग. काउंटी मीन्स टेरिटोरियल डिवीजन, जो उस डिवीजन का इंस्पेक्टर था. सो काउंटी इंस्पेक्टर. ही स्माइल्ड एट मार्गी एंड गेव हर एन एप्पल, देन टुक द टीचर अपार्ट. और फिर वो सिस्टम को लेके जाते. मार्गी हैड होप्ड ही वुडेंट नो हाउ टू पुट इट टुगेदर अगेन, बट ही न्यू हाउ ऑल राइट. एंड आफ्टर एन आवर और सो देयर इट वॉज अगेन, लार्ज ब्लैक एंड अगली, विद अ बिग स्क्रीन ऑन विच ऑल द लेसन्स वर शोन एंड द क्वेश्चंस वर आस्ड. सो मार्गी ने होप क्या किया था, मार्गी को उम्मीद थी कि ये सही नहीं कर पाएंगे इसको और ये कुछ दिन तक इनको इसको अपने साथ ले जाएंगे, बट ऐसा कुछ नहीं हुआ. उसने उसको सही कर दिया और कुछ यही आधे घंटे में इट वॉज़ ऑल राइट अगेन. और उसका अपियरेंस डिस्क्राइब किया जाता है, इट वॉज़ लार्ज एंड ब्लैक एंड अगली. बड़ी सी लार्ज ब्लैक अगली स्क्रीन थी जिस पे सारे लेसन्स अपियर होते थे और जहाँ पे क्वेश्चन पूछे जाते थे. द पार्ट मागी हेटेड द मोस्ट वॉज द स्लॉट वेयर शी हैड टू पुट होमवर्क. और कैसे सीपीयू में अलग अलग जगह स्लॉट होते हैं टू इंसर्ट योर पेन ड्राइव और समथिंग टू इंसर्ट इट. सो मार्गी को ये पार्ट सबसे ज़्यादा नापसंद था. क्या जो स्लॉट था जहाँ पे उसको होमवर्क और टेस्ट पेपर्स पुट करने होते थे. शी ऑलवेज हैड टू राइट देम आउट इन अ पंच कोड. दे मेड हर लर्न वेन शी वॉज 6 ईयर्स ओल्ड एंड द मैकेनिकल टीचर कैलकुलेटेड द मार्क्स इन नो टाइम. अब हम लोग जैसे नर्सरी क्लास में क्या पढ़ते हैं, अल्फ़ाबेट्स. वहाँ पे क्या पढ़ते थे, पंच कोड. तो ये जो टेस्ट पेपर और होमवर्क है ये पंच कोड में लिखती थी और पंच कोड इंसर्ट कर दिया जाता था स्लॉट में. और क्योंकि वो कंप्यूटराइज टीचर थे तो उसको इन नो टाइम, ज़रा सा भी टाइम नहीं लगता था और मार्क्स कैलकुलेट करके वो प्रेजेंट कर देता था स्क्रीन पे. दैट्स व्हाट मार्गी हेटेड द मोस्ट. द इंस्पेक्टर हैड स्माइल्ड आफ्टर ही वॉज फिनिश्ड एंड पैटेड मार्गीज हेड. और जो कंट्री इंस्पेक्टर था वो स्माइल करता है और मार्गी को पैट करता है, पीठ थपथपाना, हेड पे थपथपाता है. और ही सेड टू हर मदर, इट्स नॉट द लिटिल गर्ल्स फॉल्ट मिसेस जोन्स. उनकी मम्मी का नाम क्या है, मिसेस जोन्स. और कंट्री इंस्पेक्टर कहते हैं कि इस बच्ची का फॉल्ट नहीं है. आई थिंक द ज्योग्राफी सेक्टर वॉज गियर्ड अप अ लिटिल टू क्विक. तो कहते हैं पैटेड मीन्स टू स्ट्राइक जेंटली. तो ही पैटेड ऑन हर हेड और कहता है ये छोटी बच्ची का प्रॉब्लम नहीं है. जो ज्योग्राफी सेक्टर है वो गियर्ड अप हो गया था लिटिल टू क्विक, थोड़ा सा ज़्यादा गियर अप हो गया था, थोड़ा सा ज़्यादा स्पीड अप हो गया था और एक हाई स्टैंडर्ड का जो पेपर है वो सेट हो गया था. दोज थिंग हैपन समटाइम, आई हैव स्लोड इट अप टू एन एवरेज 10 ईयर लेवल. तो वो हायर लेवल का हो गया था, थोड़ा स्टैंडर्ड हो गया था. और काउंटी इंस्पेक्टर कहते हैं नाउ आई हैव सेट इट टू 10 ईयर लेवल बिकॉज शी इज़ 11. एक्चुअली द ओवरऑल पैटर्न ऑफ हर प्रोग्रेस इज क्वाइट सेटिस्फैक्ट्री. इट वॉज अ काइंड ऑफ पेरेंट टीचर मीटिंग. सो ही सेड नो द प्रोग्रेस इज सेटिस्फैक्ट्री, इट्स नॉट हर फॉल्ट, द ज्योग्राफी सेक्टर हैज गियर्ड अप. एंड ही पैटेड मार्गीज हेड अगेन. मार्गी वॉज डिसअपॉइंटेड, शी हैड बीन होपिंग दैट दे वुड टेक द टीचर अवे ऑल टुगेदर. और मार्गी को ज़रा से भी खुशी नहीं हुई, वो बहुत ज़्यादा डिसअपॉइंटेड थी. मार्गी को लगा था कि ये लोग कंट्री इंस्पेक्टर को ले जाएंगे बनाने के लिए, बट ऐसा नहीं हुआ. दे हैड वंस टेकन टॉमीज टीचर अवे फॉर नियरली अ मंथ बिकॉज द हिस्ट्री सेक्टर हैड ब्लैंक्ड आउट कम्प्लीटली. और ऐसी उम्मीद इनको क्यों थी, एक बार टॉमी के मैकेनिकल टीचर में हिस्ट्री जो था वो पूरा ब्लैंक आउट हो गया था, गायब हो गया था. तो इसके लिए टॉमी के टीचर को वो लोग अराउंड 1 मंथ के लिए ले गए थे. सो शी सेड टू टॉमी, वाई वुड एनी वन राइट अबाउट स्कूल. सो ये अभी तक ये बताया जा रहा है, बीच का स्टोरी था कि मार्गी क्यों हेट करती थी स्कूल को. नाउ अगेन इट्स द कन्वर्सेशन ऑफ टॉमी एंड मार्गी. नाउ शी सेड टू टॉमी, वाई वुड एनी वन राइट अबाउट स्कूल, कोई स्कूल के बारे में क्यों लिखेगा. टॉमी लुकड एट हर विद सुपीरियर आइज. अब टॉमी थोड़ा सा सुपीरियर फील कर रहा था, बुक उन्होंने खोज ली, बुक उनके पास है, रीड वो कर रहे हैं, ज़्यादा जानते वो हैं, तो वो थोड़ा सा सुपीरियर फील कर रहे थे. और कहे बिकॉज इट्स नॉट आर काइंड ऑफ स्कूल स्टूपिड. तो कहते हैं ये हमारे जैसा स्कूल नहीं है स्टूपिड, दैट्स वाई. दे आर द ओल्ड काइंड ऑफ स्कूल दैट दे हैड हंड्रेड्स एंड हंड्रेड्स ऑफ ईयर अगो. जो 100 साल पुराने स्कूल हुआ करते थे उस बारे में लिखा है. ही एडेड लोफ्टली. लोफ्टली मीन्स अगेन थोड़ा सा सुपीरियर बन के, थोड़ा सा बड़े बन के बोलते हैं. प्रोनाउंसिंग द वर्ड केयरफुली, सेंचुरीज अगो.
क्योंकि ये मार्गी से ज़्यादा जानते थे, तो ये बार बार सुपीरियॉरिटी दिखा रहे थे और कहते सेंचुरीज अगो की बुक है ये। मार्गी वॉज हर्ट, मार्गी को बुरा लग गया और मार्गी कहती वेल आई डोंट नो वॉट काइंड ऑफ स्कूल दे हैड ऑल द टाइम अगो। शी रेड द बुक ओवर हिज शोल्डर फॉर अ वाइल एंड सेड एनी वे दे हैड अ टीचर। और मार्गी को बुरा लगा और कहती है जाने दो, मुझे नहीं पता कैसा स्कूल वो पुराने ज़माने में हुआ करता था। और उनके शोल्डर से थोड़ा सा लीन होकर वो बुक रीड करती हैं थोड़ा सा झुक के, एंड शी आस्ट एनी वे दे हैड अ टीचर, क्या उनके भी टीचर हुआ करते थे। एंड सी द पिक्चर हियर, बोथ आर रीडिंग द बुक एंड ही सेज दे हैड अ टीचर, इट वॉज अ मैन। नाउ शी विल बी सरप्राइज टू हियर दैट श्योर दे हैड अ टीचर बट इट वॉजेंट अ रेगुलर टीचर, इट वॉज अ मैन। और हमारे हिसाब से रेगुलर टीचर कौन होता है, उनके हिसाब से एक कंप्यूटर मैकेनिकल टीचर और हमारे हिसाब से एक ह्यूमन टीचर। सो ही सेज श्योर दे हैड अ टीचर, हाँ उनका भी एक टीचर हुआ करता था पर वो हमारे टीचर की तरह नहीं, इट वॉजेंट अ रेगुलर टीचर, इट वॉज अ मैन। और उनका जो टीचर था वो एक आदमी हुआ करता था। नाउ शी इज शॉक्ड, अ मैन, हाउ कुड अ मैन बी अ टीचर, एक इंसान कैसे टीचर हो सकता है, हाउ कुड। वेल ही जस्ट टोल्ड द बॉयज़ एंड गर्ल्स थिंग्स, और ये बताते हैं टॉमी, वेल ही जस्ट टोल्ड द बॉयज़ एंड गर्ल्स थिंग्स एंड गेव देम होमवर्क एंड आस्क देम क्वेश्चन। और कहते हैं कि उस टाइम के टीचर बच्चों को कुछ चीज़ें बता देते थे और होमवर्क दे देते थे और क्वेश्चन पूछते थे। ए मैन इज़ंट स्मार्ट इनफ, तो मार्गी कहती है कोई भी इंसान के पास इतनी नॉलेज नहीं होगी, ऑब्वियसली मैन के नॉट हैव नॉलेज इक्वल टू कंप्यूटर, मैन हैज़ क्रिएटेड कंप्यूटर बट नाउ दे हैव स्टोर्ड सो मच ऑफ नॉलेज इन कंप्यूटर दैट देयर नॉलेज इज लेस देन द कंप्यूटर, सो दैट्स द आयरनी हियर। सो शी सेज अ मैन इज़ंट स्मार्ट इनफ, मैन इतना स्मार्ट नहीं हो सकता है। देन टॉमी सेज श्योर ही इज़, माई फादर नो नोज एज मच एज माई टीचर। Tommy says no, they can be smart. Human beings can also be smart. मेरे पापा को पता है जितना मेरे टीचर को पता है। He knows almost as much, I bet. So he is telling, she is telling, he knows almost as much. हो सकता हो जानता है, I bet you. But it's not like, how can a man know equal to a teacher? So she is not sure about it. Margie wasn't prepared to dispute that. So Margie कहती है हो सकता हो। She is not ready to dispute. She is not ready to argue. She said, what? I wouldn't want a strange man in my house to teach me. Now she has not highlighted that topic. कि उनके पापा को पता है उतना कि नहीं पता है. She took another topic. मैं कभी एक strange आदमी को अपने घर में नहीं allow करूँगी मुझे पढ़ाने के लिए. Tommy screamed with laughter. और Tommy फिर से superior behave कर रहे हैं क्योंकि वो जानते हैं. And now this time he is laughing, हंस रहे हैं. You don't know much, Margie. The teachers didn't live in the house. They had a special building and all the kids went there. And now this time he was laughing and he said, oh ho, you're not knowing anything. वहाँ teacher घर नहीं जाते थे पढ़ाने, सारे teacher एक special building में जाते थे और बच्चे भी वहीं जाते थे पढ़ने. And all the kids learned the same thing and she's now a bit more confused. क्या सारे बच्चे same चीज़ पढ़ते थे? Then Tommy says, sure, if they were the same age, अगर उनकी एज सेम है तो वो लोग सेम चीज़ पढ़ते थे. Now the eighth paragraph. But my mother says a teacher has to be adjusted to fit the mind of each boy and girl. It teaches and that each kid had to be taught differently. तो ये कहती हैं बट मेरी मम्मी तो कहती हैं कि एक टीचर को हर बच्चे के माइंड के हिसाब से फिट होना चाहिए और वो ये भी कहती हैं कि हर बच्चे को अलग तरीके से पढ़ाया जाना चाहिए क्योंकि हर बच्चे का दिमाग इक्वल नहीं होता है. जस्ट द सेम दे डिडंट डू इट दैट वे देन, इफ़ यू डोंट लाइक इट यू डोंट हैव टू रीड द बुक. तो टॉमी अब नाउ टॉमी इज अगेन लाइक बिहेविंग, ओके ठीक है बहुत हो गया तुम्हारा, अब जो भी है ऐसा ही था यहाँ पे, अगर तुमको नहीं अच्छा लग रहा है तो देन यू डोंट हैव टू रीड द बुक, इफ़ यू डोंट लाइक इट डोंट रीड, बुक मत पढ़ो. I didn't say I didn't like it, Margie said quickly because she wanted to know about the book. So she very quickly said, मैंने ऐसा नहीं कहा है that I didn't like it. She wanted to read the book about those funny school. She wanted to read. See, it's written. She wanted to read about it. वो पढ़ना चाहती थी उस बुक के बारे में, इसलिए उन्होंने कुछ बहस नहीं की इस बार. They weren't even half finished when Margie's mother called. Margie school. See.
अभी ये आधा नहीं फिनिश किए थे अपनी बुक और अपना टॉपिक, तो अब तक मार्गी की मम्मी उन्हें बुला लेती हैं। मार्गी स्कूल, तो ये उनका स्कूल हुआ करता था। नाउ सी वट एवर इज लेफ्ट विल सी इन द नेक्स्ट क्लास, नॉट मच इज लेफ्ट बट वी विल हैव टू डिस्कस द क्वेश्चन आंसर्स ऑल्सो, सो नाउ विल डिस्कस वट एवर इन द नेक्स्ट वीडियो, in the next lecture. Now today what you have to do, you have to prepare a short summary of what we have written. I hope you have done the last video's homework, the introduction, the justification of the title and the theme. Hope to see you in the next video. Please make notes of all this. We'll finish the chapter in the next video. Thank you. Have a good day.